afternoon, everyone. The 19th of October 2015 can be deemed as a golden day for Sri Balaji Society. Today, this task of introducing our guest of honor and speaker is a great privilege. The thought that he is a man of virtue and simplicity, I feel elated to introduce him to everyone. After all, he is a living inspiration who works on the mantra of work is worship. So here is to introducing Mr. Bhanupratap Barge, Assistant Commissioner of Police and in charge Anti-Terrorism Squad, ATS, Western Maharashtra. He is a man of substance. His achievements are enough to command respect. Sir has been awarded the President's Police Medal for Meritorious Service in August 2009. The Director General of Police's insignia awarded by Director General of Police Maharashtra in January 2003. Sir is the first Indian police officer to receive the Survivors Club membership, which is an international award for action against terrorists. Can we have a round of applause, please? Sir has arrested four Khalistani Liberation Front terrorists who were planning to kidnap late Mr. Dhirubhai Ambani and the granddaughter of the then Prime Minister, Mr. P.V. Narasimha Rao. Sir was a bodyguard to late Shiv Sena Supremo, Mr. Balasaheb Thackeray, Mr. Amitabh Bachchan, and Mr. Nusli Wadia. Sir has received more than 350 awards till date. Sir was a part of the team that took down Maya Dolis and his associates who were killed at the shootout at Lokhandwala complex in November 1991. Apart from these exceptional achievements, Sir has also aided in social causes. He has rescued more than 150 major and minor girls from sex racket and detected more than 100 cases of high-profile sex rackets. He has conducted lectures on women and senior citizens' self-safety tips and on contribution of young generation in anti-terrorism activities. Now I would request Sir to address the audience and share his experiences. Respected faculties, good afternoon, my future Indian CEOs. Many times I wonder why I cannot find Indian CEOs in Indian companies also. So that's why definitely I am guaranteed here. So much colorful CEOs are there. And definitely Indian CEOs, you will be definitely Indian CEOs. Which language you will prefer that? Which language I should speak?
Okay, enough. I understood. Thanks for spontaneous response from UP, Maharashtra, Bihar, Karnataka, Jammu, Kashmir. Sir, really, I am watching here is a small India. And so united India I am watching over here. So much united. Really very appreciated. Very dear. I'll speak in Hindi and English because very few voices came from this side that Marathi. Jai Maharashtra to you. Anti-terrorism squad is started in Maharashtra in 2003. Before that, I am a lucky officer. In 1990, there was a big problem of Khalistan movement. If anybody is from Punjab, they must have experienced that Khalistan movement problems. That time, in India, first ATS was started in Mumbai, and I got an opportunity to work in that first ATS. So really, I welcome all of you here. कि जो अपने सही लेक्चर सुनने के लिए आए उनका स्वागत करता हूँ जो सर के डर से आए उनका स्वागत करता हूँ कंपलसरी इसलिए आए जो खाना खा के आए उनका स्वागत करता हूँ जो खाना खा के सुस्त बनने के लिए आए उनका स्वागत नहीं करता हूँ और लास्ट में जो देख के आते किसको मैंने हाथ किधर किया आपने देखा रहेगा शायद अरे चल चल वो जा रही है अपन भी जाते हैं मालूम नहीं किधर जा रही हो तो जाना है उसके वो जा रही है इसलिए मैं भी जा रहा हूं उनका भी स्वागत करता हूं होता है सर हमारे टाइम में भी होता था ऐसा हमारे टाइम में सिर्फ ऐसा ही होता था अभी उल्टा भी होता है लड़के को देख के भी बोला जाता है अरे चल चल जा रहे वो अपन भी जाते अरे यू शुड गिव क्लैप्स फॉर दिस थिंग आप लोग को अप्रिशिएट कर रहा हूं थैंक यू आवाज आ रही ठीक से पुलिस की आवाज है क्यों नहीं आई दोस्तों I was talking about ATS Maharashtra. Mr. Vivek Phansalkar, IPS, he is in charge of Maharashtra ATS. And Niket Kaushik, Special IG, he is second in charge of Maharashtra ATS. I am looking up the five districts in Maharashtra, Satara, Sangli, Pune, Solapur, and Kolhapur. Satara, Sangli, Kolhapur, Solapur, and Pune, Pune ruler. Since last 1.5 year, I'm working in this branch. Just imagine, every day when you read the newspaper, आप पढ़ते हैं या फिर आपके प्राइम मिनिस्टर हमारे जाते हैं नरेंद्र मोदी साहब कोई भी कंट्री में जाते हैं तो भी पहला जो मीटिंग होता है हमारा दैट इज अबाउट द टेररिज्म ग्लोबल टेररिज्म अभी ग्लोबल टेररिज्म के बैकग्राउंड के ऊपर आपको थोड़ा हमारे इंडिया का मैप आपके नजर के सामने लाना है जस्ट थिंक अबाउट इंडियाज मैप जो हमारी बॉर्डर है आप अगर देखोगे तो नॉर्थ में हमारे पास में हमारे नेबर जो है वो नेपाल है तिब्बत है भूटान है ईस्ट में जाएंगे हम लोग तो देखते हैं म्यांमार है बांग्लादेश है चाइना उसके थोड़े बाजू में वेस्ट में जाएंगे हम लोग तो देखते हैं पाकिस्तान है साउथ में जाएंगे हम लोग तो देखते हैं हमारा नेबर जो है श्रीलंका है अभी जस्ट इमेजिन नेपाल और भूटान छोड़ के और कितने कंट्री के साथ में हमारे अच्छे तालुकात है हाउ मेनी कंट्रीज वी आर हैविंग आवर नाइस और वेरी बेसिकली आई विल से दैट कि दिल से जो रिलेशन होने चाहिए अच्छे रिलेशन होने चाहिए वो कितने कंट्रीज के साथ में है तो आप देखेंगे सिर्फ नेपाल और भूटान के साथ में हमारे
अच्छे रिलेशन। उसके बाद में अगर आप लोग देखेंगे तो फिजिकल अपीयरेंस जो है हमारा, जो फिजिकल अपीयरेंस में आप अगर चाइना से कोई आदमी आता है तो हम लोग सोचते हैं कि ये मेघालय से अरुणाचल प्रदेश या मणिपुर से आए, वो हमारे में मिक्सअप जल्दी हो जाता है। पाकिस्तानी आता है तो हमको लगता है कि ये आदमी आया है जम्मू कश्मीर से आया है, पंजाब से आया है। श्रीलंका से कोई आता है हमारे पास में, बोलने की जरूरत नहीं। अगर कोई हमारे पास में बांग्लादेश से आता है तो हम सोचते हैं कि ये वेस्ट बंगाल से आया। तो मैं पर्पसली ये बता रहा हूं कि हमारी बॉर्डर जो है इजी टू क्रॉस। पर्सनैलिटी अमंग द पीपल में जो पर्सनैलिटी होनी चाहिए या जो फिजिकल अपीयरेंस होना चाहिए, वो फिजिकल अपीयरेंस इज दैट कि एनीबडी कैन मिक्स इन आवर कंट्री। तो जो हमको डेंजर है, सबसे ज्यादा डेंजर यहां पे होता है। फिर हमारे जो प्रॉब्लम हो जाती है, इंडिया के आगे क्या क्या प्रॉब्लम्स होती है आप देखते हैं। अगर आप स्लाइड के ऊपर देख रहे हैं, आप स्क्रीन के ऊपर देख रहे हैं, तो दिस इज द फर्स्ट प्रॉब्लम इज टेररिज्म एंड मिलिटेंसी नाउअडेज। सेकेंड प्रॉब्लम हम लोग देखते हैं तो नक्सलिज्म का है, लेफ्ट विंग टेररिज्म का है, और फिर उसके आगे हम लोग देखेंगे तो ब्लैकमेलिंग है, फिर बाद में करेंसी का, फेक करेंसी का रैकेट चलता है, देन ह्यूमन ट्रैफिकिंग इज देयर। सो मेनी प्रॉब्लम्स आर देयर इन फ्रंट ऑफ इंडिया। अगर लेकिन इसमें हमारा आज का टॉपिक जो है, अगर आप 1, 2, 3 हम लोग देते हैं हर टाइम इन योर कॉलेज ऑल्सो, यू गेट्स ग्रेट फर्स्ट सेकंड थर्ड इन स्पोर्ट्स, यू ग्रेट फर्स्ट सेकंड थर्ड। ऐसे अगर हम लोग पहले 2 या 3 प्रॉब्लम के बारे में सोचते तो दैट इज टेररिज्म एंड नक्सलिज्म। अभी ये सोचने के बाद में, अमेरिका जब से देश बन गया आज तक अमेरिका के ऊपर नॉट मोर देन 100 टेररिस्ट अटैक हुए। आपको तो 9/11 का सबको मालूम है। उसके बाद में आपने देखा इंडिया में जो अटैक हुए, 26/11 तक आपका फ्रेश अटैक है। अगर लास्ट ईयर तक जाएंगे, हम लोग पूना में रहते हैं, हम लोग वी आर स्टेइंग इन पूना, तो लास्ट ईयर 10 जुलाई 2014 में फरासखाना पुलिस स्टेशन के प्रीमाइसिस में बॉम्ब ब्लास्ट हुआ। तो दिस इज द लास्ट टेररिस्ट अटैक इन महाराष्ट्र। अगर हम लोग ऑल ओवर इंडिया देखेंगे तो यू कैन सी द फिगर्स, 4100 टेररिस्ट अटैक टोक प्लेस इन इंडिया सिंस 1972-2004। फ्रेंड्स, जस्ट थिंक कि अमेरिका बनने के बाद में आज तक उनका 100 के ऊपर फिगर, अगर दिस इज अ साइंटिफिक फिगर। और उसके बाद में 2004 के बाद में आप देखते रहते हैं कि कितने अटैक्स हुए हमारे। अगर हम लोग ये इसमें स्लाइड में देखेंगे तो इसमें 2091 से 2011 तक 10 इयर्स के पीरियड में टेररिस्ट अटैक जो हुए, दैट इज अराउंड 150 ऑल ओवर इंडिया। दिस इज अ मेजर टेररिस्ट अटैक। अगर जम्मू कश्मीर की बात करते हैं तो उसमें काउंट करते हैं तो छोटे छोटे बम फूटते हैं, वो तो अलग हम लोग काउंट करते हैं। बट दिस इज अ 150 टेररिस्ट अटैक, मेन टेररिस्ट अटैक हैपन इन इंडिया। उसमें से सबसे ज्यादा जो अटैक हुए, दैट इज 65 इन ओनली इन महाराष्ट्र। अभी महाराष्ट्र में से भी मुंबई में सबसे ज्यादा 48 अटैक्स हुए। जस्ट थिंक कि दे वॉन्टेड टू डिस्टेबिलाइज मुंबई बिकॉज ऑफ फाइनेंशियल कैपिटल, लाइक योर कॉलेज दिस थिंग वी आर वॉचिंग मिनी इंडिया ओवर हियर। मुंबई इज अ मिनी इंडिया, so many foreigners are staying in Mumbai, so many foreigner establishments are there, so they wanted to destroy the Mumbai financial capital. Now you see the second column, how many are dead in this terrorist attack. Just think that ki somebody is calling our some distant relative, he called us and he tells that ki hamare ghar mein iski iski death hui hai. एक सुनने के बाद में हमारे दिल में, हमारे घर में कैसा माहौल बन जाता है। अगर हमारे घर का कोई आदमी जाता है तो वो तो हम सोच भी नहीं सकते कि हमारा क्या हालत होता है पूरी परिवार का। तो दोस्तों, जस्ट थिंक दैट कि 801 फैमिलीज आर देयर जिनके 801 पर्संस डाइड इन दिस टेररिस्ट अटैक। तो ये बोलता हूं मैं आपके इसके लिए कि थोड़ा आपको समझ में आना चाहिए कि टेररिस्ट अटैक में और नक्सल अटैक में कितने लोग मर गए, इसके लिए ये फिगर्स दे रहा हूं। अगर हम लोग देखें कि टेररिस्ट अटैक में 10 इयर्स में 2051 डेड है, लेकिन जस्ट सी द फिगर इन नक्सल अटैक,
Only in 3 years, 3,457 person died in Naxal attack. You must have seen this. This is a Bangalore claim, Bangalore photograph. When this small innocent girl is there, her brother is next to her. Whole family, they came from Chennai to Bangalore to see the places. For tourist purpose, they came to Bangalore. After having their dinner in some hotel, they came out of the hotel. Dono bache log gate mein hai, maa thodi aage chali jati hai, aur wahan pe blast hota hai, aur maa ki wahan pe death ho jati hai. This is a photograph taken immediately after that blast. See the innocentness of this boy and girl. Next picture, you must have seen that Paris. Charlie Hebdo attack. In this attack also, some foreigners took part in that attack. Next time, means next slide, I will tell about this figure. See that, I wanted to tell you that. Mumbai mein blast hota hai, Kashmir mein hota hai, Pune mein hota hai, Bangalore mein hota hai, Paris mein hota hai, America mein hota hai. There is not a single place where you can say that ki yaha pe blast nahi hua. Globe aap sochenge, globe mein aapko ek bhi jagah aisi nahi ki jahan pe blast nahi hoga aise aap bata sakte. You must have seen this picture also, 26/11. Yahan pe 26/11 mein one small boy who died, smallest child was 6 months old. And the oldest one was 87 years old. Just think, from all communities, people are on that VT station. This Kasab Ken, you must have watched that, all that, this thing, what's happened in, on 26/11. Then, you must have watched this also, Peshawar terrorist attack, where army officers, children were killed by this terrorist. Jahan pe terrorist hum log bolte paida hua, jahan jinhone unko support kiya, unke hi bachchon ko mara gaya. German bakery blast aapko malum hai? 13 February 2010 mein ye blast hua tha. There is one German bakery, you must be aware about the German bakery in the Koregaon Park area. It's a very happening place. What is next day on 14 February? It's a Valentine day. Just think, hum log wo jaisa aap log ye CCTV mein abhi slides ek screen ke upar dekh rahe, वैसे हम लोग ब्लास्ट होने के बाद में वो सीसीटीवी वहां पे था, उसको वॉच कर रहे थे. जब हम लोग इसको वॉच कर रहे थे तो हमको देख रहे कि बॉयज एंड गर्ल्स लाइक योर एज, किसी का भाई कलकत्ता से आया है, किसी का बॉयफ्रेंड दिल्ली से आया है, कोई फैमिली के साथ में है. वहां पे फॉरेनर्स, ओशो आश्रम इज नेक्स्ट टू दैट जर्मन बेकरी ओनली, सम फॉरेनर्स देयर. 130 टाइप्स की वहां पे कॉफीज मिलती थी, फ्रॉम 100 रुपीज टू 1300 रुपीज एक कॉफी. ये ऐसी हैपनिंग प्लेस थी वहां. यहां पे कोई आता है और जब ये ब्लास्ट करके जाता है, जो हम लोग देख रहे हैं कि लाइक आई वाज वाचिंग, माय गर्ल वाज देयर, माय डॉटर वाज देयर, माय सन वाज देयर. मैं उनको देख के ऐसा लगता था कि उन लोग है वहां पे. जब हम लोग वो मस्ती कर रहे हैं, बहुत अच्छे कपड़े में, अच्छा ड्रेस पहना हुआ है, 14 का माहौल है, 14 फरवरी का. दोस्तों जस्ट इमेजिन, जब हम लोग ये देख रहे हैं सीसीटीवी में, उसके बाद में ब्लास्ट होता है. अभी यू आर वॉचिंग मी, वो भैया बहुत अच्छे से बात कर रहा हो, मतलब मैं समझता हूं. और उसके बाद में 5 मिनट में वो जो बॉयज और गर्ल है, उसकी हालत अगर ऐसी होती है, अगर आप मेरे को अभी देख रहे हैं, लेकिन कुछ देर के बाद में मेरा हाथ यहां पे पड़ा है, मेरा पैर कहां पे पड़ा है, हाफ ऑफ माय बॉडी इज नॉट देयर, तो जस्ट थिंक अबाउट दिस. पर्पज बिहाइंड शोइंग दिस फोटोग्राफ्स इज दैट यू शुड अंडरस्टैंड द ग्रेविटी ऑफ द ब्लास्ट और बॉम्ब ब्लास्ट और बॉम्ब ब्लास्ट केसेस और टेरर अटैक्स. दीज आर माय आर्मी ब्रदर्स एट अ टाइम इन दंतेवाड़ा. व्हाई आई एम जॉइन पुलिस फोर्स? Okay, I love my country and all that thing that is there. But I need some money to run my house. Aise jawan jo hum log ke border ke upar kaam kar rahe, unko ek saath mein 78 CRPF men were killed by the Naxalites in one stroke.
दोस्तों आपने 26/11 में हमारे दोस्त जो है कामठे साहब करकरे साहब साड़ेस्कर साड़ेस्कर एंड आई वॉज वर्क इन मुंबई फॉर 7 years इन 1 minute वी वेरी क्लोज फ्रेंड्स. तो जब भी मैं लेक्चर देने जाता हूँ तो थोड़ी शहीदों को कोई 4 लाइन मेरे अर्पित करते रहता हूँ. आओ झुककर सलाम करें उन्हें, आओ झुककर सलाम करें उन्हें जिनके नसीब में ये दौर आया है. कर्नल साहब आप यहाँ पे है, आपको मालूम है आर्मी में जब काम करते तो हमको लगता है कि एक तो वॉर मेरे पीरियड में मेरे सर्विस में होनी चाहिए, मेरे को एक तो चांस मिलना चाहिए कि मैं वॉर में पार्टिसिपेट करूँ. आओ झुककर सलाम करें उन्हें जिनके नसीब में ये दौर आया है. किस कदर खुश नसीब है वो लोग, जो साड़ेस्कर हो कामठे साहब हो, किस कदर खुश नसीब है कि जिनका लहू देश के काम आया है. दोस्तों आई वर्क इन मुंबई फॉर 20 years. उसके बाद में 2005 में मैं आया था यहाँ पे, पुणे ट्रांसफर हुआ. दिस वॉज हैपनिंग इन 2008. जब साड़ेस्कर का मैंने सुना तो आई स्टार्टेड फ्रॉम पुणे टू मुंबई. बहुत सारे दोस्तों के मेरे कॉल आ रहे थे, अरे तू कहाँ है कहाँ है तू. मैं बोला कि आई एम इन पुणे एंड नाउ आई एम गोइंग टू मुंबई. हर एक जिसने जिसने मेरे को फोन किया सर, वो मेरे को बता रहे थे यू आर सो लकी, यू आर सो लकी दैट कि आप वो एक्शन में, वो जो एक्शन चल रही है वहाँ पे आप नहीं है. बट रियली ब्रदर्स एंड सिस्टर्स आई टेल यू दैट एक एक सेकंड में मेरे को ऐसा लगता था कि आई एम अ, मेरा लक सबसे जिंदगी में किसका, किसी का जन्म ये ग्लोब पे किसी का लक खराब है तो दैट इज माई लक खराब है. मेरा वहाँ पे मेरे को पार्टिसिपेट करने को चांस नहीं मिला. तो आई मिस दैट अपॉर्चुनिटी, आई से दैट अपॉर्चुनिटी ओनली. Now I'll that ki you are aware that ki what is the impact of the terrorism, what is the impact of the blast. Now I'll show that what is terrorism. This is a official definition for terrorism. But ये हम लोग जब हमारे पुलिस वालों को लेक्चर देने जाते हैं, एग्जाम लेते हैं, तो वो टाइम में हम लोग ये सब उनको बोलते हैं कि बाय हार्ट होना चाहिए ना. ऐसा कोई एक्ट करना है, छोटा सा एक्ट, जिसके वजह से पैनिक वहाँ पर तैयार हो जाए, फियर तैयार हो जाए. अलग अलग धर्मों में वहाँ पे राइट्स चालू होनी चाहिए. इकोनॉमी, जैसे हमने मुंबई के बारे में बात की, इकोनॉमी वहाँ से डिस्टर्ब होनी चाहिए. ये सब जो छोटे से एक्ट से करने से ये सब कुछ हो सकता है, ऐसा एक्ट दैट मीन्स टेररिज्म. अभी आप में से मेरे को किसी ने कोई बता सकता है कि एनीबडी हैज सीन द टेररिस्ट, कोई है हाथ ऊपर कीजिए. You was in army? Oh, you must have seen, right. Anybody else? No, really. These people means day-to-day life. We know that ki I work in Kashmir for some time. Actually, this is not working. I'm keeping it down. Jo terrorist hum log dekhte hai, movie mein dekhte hai. Wo kaisa dikhta hai terrorist? Sir, modern college gaya tha main. Wahan pe pucha ki terrorist कैसा दिखता है आपको मालूम है क्या, कौन है मालूम है क्या आपको. तो किसी ने पीछे से आवाज दी, पीछे वाले बहुत होशियार रहते क्या आवाज दी कि आवर प्रिंसिपल इज ओनली टेररिस्ट. यहां पे होता है, हर एक स्टूडेंट के लाइफ में होता है, जो स्ट्रिक्ट रहते हैं, जो आपकी नेक्स्ट जनरेशन, दे आर थिंकिंग अबाउट योर नेक्स्ट जनरेशन. फ्रेंड्स जस्ट थिंक दैट कि मैं यहां पे हूं, पुलिस ऑफिसर बन गया, आप कल सीईओ हो जाओगे, नरेंद्र मोदी साहब प्राइम मिनिस्टर हो गए, लेकिन उनके टीचर को उसमें कुछ फायदा है? माँ बाप भी सोचते हैं कि अगर बूढ़ा होने के बाद में ये मेरे को संभालेगा, इसलिए माँ बाप उसको सिखाते हैं, पढ़ाते हैं, बड़े करते. लेकिन ओनली दीज कम्युनिटी इज देयर, टीचर कम्युनिटी, वो सिर्फ आपकी जो अभी कॉलेज लाइफ है उसके बारे में सोच के एक नेक्स्ट जनरेशन तैयार करने का काम करते हैं. हमारे पास में पहले ये था क्या, गुरुकुल था, गुरुकुल सिस्टम. तो एक टाइम जाने के बाद में 15 साल के बाद में वो घर पे आ जाते थे. बट रियली आई ऑलवेज रिक्वेस्ट ऑल द स्टूडेंट्स दैट के ऑलवेज रिस्पेक्ट यूर टीचर्स. तो ये टेररिस्ट जो है वो ऐसे दिखते हैं, टेररिस्ट ऐसा आता है बॉम्ब रखने के लिए? नहीं आता है. वो टेररिस्ट ऐसे दिखते हैं, सी द इनोसेंट फेस, लेडी और जेंट्स, गर्ल और बॉय, सी इज अ लेडी इन दैट पैरिस अटैक,
She is a 22-year-old lady. She took active part in that attack. She was present on the spot there. Still, she is wanted. After attack, she crossed the border. And as per information, as per intelligence inputs, she is in Syria now. Agar suppose she is coming over here in this college and sitting among the us, can we say that she is a terrorist? Don't look here and there. Don't worry. होता है कि अगर वो जो बांध के आया दैट टाइम आई आस्क इन सब फर्ग्यूसन कॉलेज इट वाज इन फर्ग्यूसन कॉलेज सर वहाँ पे बोला कि ये टेररिस्ट आपको मालूम है ये टेररिस्ट है आपने देखा है तो सबने बोला साहब हाँ ये सब लड़के ऐसे ही बांध के रोज आते हैं सी इज अ टेररिस्ट स्टिल वॉन्टेड इन पैरिस हिब्रू अटैक सी इज अ थर्ड पर्सन ही इज अ 16-year-old बॉय 16 जस्ट थिंक आपके घर में कोई 16 ईयर्स रहेगा तो हम लोग क्या समझते हैं उसको 16 ईयर्स को क्या जो भी निकनेम होता है अलग अलग निकनेम होता है अगर ये हमारे पास में यहां पे अगर सिविल ड्रेस ऐसा करके कुछ आ गया ऐसा गन वन हाथ में नहीं तो हम लोग पहचान सकते हैं उसको नहीं पहचान सकते तो मेरा कहने का मतलब है टेररिस्ट जो है ऐसा उसको किसी कोई यूनिफॉर्म नहीं तो जैसे आप लोग के कॉलेज के यूनिफॉर्म्स होते हैं पुलिस का यूनिफॉर्म होता है आर्मी का यूनिफॉर्म होता है पुलिस का यूनिफॉर्म में बहुत अच्छे जो हमारे डे टू डे लाइफ में सर कभी कभी हंसने का मौका मिलता है हमको नहीं तो ऑलवेज क्या होता है मैं थोड़ा डर गया था जब ही बैठ गया वहां पे कि रोज मेरे पास में कैसा कि कोई चोर यहां पे बैठा है कोई पॉकेट मार सामने बैठा है कोई बाजू में दरोड़ कर बैठा है अभी ये माहौल में मेरी मेंटली में मैं खुश रहता हूँ कि इधर चिंता की बात नहीं अभी मैं सोच रहा था मैं क्या कैसा चालू करूँ इतने अच्छे लोग हैं यहाँ पे एक हमारे रिटायर अवस्थी साहब बोल के है जो एसीपी थे रिटायर हो गए डेक्कन पुलिस स्टेशन में से सीनियर ऑफिसर है कोई यहाँ पे पुणे के कोई पुराने लोग है तो उनको मालूम है उनको एक इनविटेशन आता है रिसेप्शन का इनविटेशन आता है वो इनविटेशन में बोला जाता है कि मतलब इनविटेशन के लिए उनको मिसेज को फोन करते पुलिस का जवाब आपको मालूम है वो यूनिफॉर्म में पुलिस स्टेशन में रहते जब वो मिसेज को फोन करके बोलते हैं मैं घर पे आता हूँ और हम लोग तैयार होके फिर बाद में रिसेप्शन को जाएंगे लेकिन काम के वजह से घर पे जाने के लिए मौका मिलता नहीं देन ही कॉल करके बोलते हैं कि तू वहां से डायरेक्ट रिसेप्शन के वहां पे आ जा मैं वहां पे डायरेक्ट आ जाता हूँ वो ऐसे ही यूनिफॉर्म में चले जाते सर जस्ट इमेजिन कि आप लोग रिसेप्शन में जाते वो ब्राइडग्रूम और ब्राइड को मिलके नीचे आ जाते नीचे आके फिर हमारे पहचान वाले आते इधर से उधर से हम लोग बात करते रहते आप ये ऐसे दो चार कपल वहां पे बात कर रहे थे उतने में एक औरत वहां से चिल्लाते आई जो अवस्थी साहब के पहचान की थी बोले अय्या अवस्थी साहब आपको पहले टाइम मैंने ड्रेस में देखा अवस्थी साहब की मिसेज बाजू में वो आ गई वहां से चिल्लाते अवस्थी साहब ने उसको हाथ जोड़ा मराठी में ताई बोले तो सिस्टर ताई मेरी ये मिसेस है आप बताओ मेरे को कि आपने मेरे को कभी विदाउट ड्रेस देखा यूनिफॉर्म बोलना था लेकिन गलती से क्या होता है कि कॉमन वर्ड्स ऐसे रहते हैं और मराठी में तो बहुत सारे ऐसे वर्ड है तो ऐसे कभी कभी होते हैं जो हम लोग थोड़ा उसमें एंजॉय करते हैं सर नाम जोशी सर हम लोग ऐसे इसमें एंजॉय करते हैं दिस इज अ रियल है इसमें कोई ऐसा जोक टाइप नहीं था टेररिस्ट डजंट वियर एनी यूनिफॉर्म आपके समझ में आया है कि टेररिस्ट कौन हो सकता है दे आर बॉयज नेक्स्ट डोर हमारे यहां पे बैठता हुआ भी टेररिस्ट हो सकता है जो बाहर है एनी क्वेश्चन ओके अभी वी आर कमिंग टू पॉइंट कि हमने देखा कि टेररिस्ट वो ऐसा मुंह छुपा के नहीं आता है टेररिस्ट लेडी हो सकती है जेंट्स हो सकता है बॉय स्मॉल बॉय हो सकता है कोई भी हो सकता है टेररिस्ट आवाज आ जाएगी मेरी अगर ये माइक भी बंद हो गया तो उतनी आवाज आ जाएगी अगर ये टेररिस्ट जो है वो कौन है अभी जो फरासखाना में ब्लास्ट हुआ वो कोई आपके जैसे फ्लैट में आके आपके बाजू के फ्लैट में आके आपके बाजू के घर में आके रहते दे आर बॉयज नेक्स्ट डोर
जो ये जर्मन बेकरी में बॉम्ब ब्लास्ट किया यासीन भटकल, यासीन भटकल ही इज़ अंडर अरेस्ट नाउ। उन्होंने कातरज जैसे एरिया में एक घर लिया, जंगली महाराज पे 7 बॉम्ब ब्लास्ट करने के लिए साइकिल पे बॉम्ब रखे गए, और जो रह रहे थे वो जो 7 के 7 जो ब्लास्ट रखने वाले जो टेररिस्ट थे देवर स्टेइंग इन कासारवाड़ी, आपके नजदीक का एरिया, वहां से आप पिंपरी क्रॉस करो, पिंपरी से कासारवाड़ी नजदीक हो जाता। दोस्तों दे आर बॉयज नेक्स्ट डोर, वेल एजुकेटेड है। जो एक टेररिस्ट पकड़ा गया पीर भाई नाम है उसका, नाउ ही इज इन गुजरात जेल, ही वॉज इन्वॉल्व इन 12 बॉम्ब ब्लास्ट केसेस। सी द 12 बॉम्ब ब्लास्ट केसेस ही वॉज इन्वॉल्व एंड ही इज इन जेल इन गुजरात। ही वॉज हैविंग 70,000 रुपीज जॉब इन वन गुड आई टी कंपनी, नाइस फ्लैट वॉज ही वॉज स्टेइंग इन नाइस फ्लैट इन सम सबर्ब ऑफ पुणे। मदर फादर वेल एजुकेटेड, ब्रदर इज वेल एजुकेटेड, लेकिन किसी ने ब्रेनवॉश कर दिया उसका, और उसका होने के बाद में ही स्टार्टेड डूइंग दिस थिंग्स। वो जो है टेक्नोलॉजी सेवी हो गए, अभी टेक्नोलॉजी सेवी में जर्मन बेकरी ब्लास्ट किया गया, पर्टिकुलरली जर्मन बेकरी का सबको याद है इसलिए मैं वो एग्जाम्पल दे रहा हूं। उसमें एक सिम कार्ड लगाया गया जो टाइमर हम लोग बोलते हैं उसको, जो ट्रिगर बोलते हैं हम लोग उसको, आर्मी वाले जब यहां पे हैं उनको मालूम रहता है वो ट्रिगर क्या होता है। जस्ट सी दैट कि सिम कार्ड भी जो है किसका लिया गया, कि मेरे जैसा किसी का जेरोक्स पेपर, हमारा हम लोग पेपर देते हैं जेरोक्स पेपर किसको भी, आईडी प्रूफ देते हैं किसको भी जेरोक्स निकाल के, वो जेरोक्स के ऊपर आपके नाम पर कार्ड लिया गया, वो कार्ड लेके उसमें जो बनाते टाइम बॉम्ब के अंदर उसको ट्रिगर बोल के डाल दिया, मोबाइल फोन में कार्ड डाल दिया। See the technology. They know about all these technologies. How to connect all these things. What रखे वहां पे जब गया वहां शाम के टाइम में जो हैवरसैक में लाया, हैवरसैक में बॉम्ब लाया, वो वहां कहां से लाया बॉम्ब, उदगीर एक हमारा महाराष्ट्र में एक रिमोट विलेज है, वहां से लोकल बस जो आती है बस एसटी बस, वो बस में वो बॉम्ब लाया गया, जर्मन बेकरी में आके उसने रख दिया, उसके अंदर वो मोबाइल था, और वहां से निकल के जाने के बाद में आफ्टर 6 आवर्स, अराउंड 6 आवर्स, मैं पर्टिकुलरली थोड़ा इसमें आगे पीछे कुछ कर रहा हूं चीजें बोलते टाइम, क्योंकि दिस इज स्टिल केस इज गोइंग ऑन इन द हाई कोर्ट, तो इसके लिए मैं थोड़ा एग्जैक्ट आपको बता नहीं रहा, पर्पज ही नहीं बता रहा उसमें। ये कुछ 6 आवर्स के बाद में कहां पे दूसरे शहर में चला जाता है, वहां से वो जो सिम कार्ड जो लिया गया था वो नंबर पे डायल करता है और वहां पे ब्लास्ट हो जाता है। दिस इज द टेक्नोलॉजी दे नो। अंडर एज है, आज तक के जितने भी स्टडीज हमने किए दे आर बिलो द एज ग्रुप ऑफ 35। मैक्सिमम जो टेररिस्ट हमने पकड़े जो है फ्रॉम, जैसे मैंने बताया कि पीर भाई का एग्जांपल दिया कि फ्रॉम वेल ऑफ मिडिल क्लास के है। अगर हम लोग अभी बाहर निकलेंगे यहां से खत्म होने के बाद में किसी का हमको धक्का लगता है तो हम इजीटली अरे अरे धक्का का दिला, हम लोग झगड़ा करने के लिए तैयार हो जाते, गाली देते हैं इमीडिएटली, इनको आप मारो पीटो गाली दे दो कुछ भी करो ये, लेकिन आपको एक लफ्ज में कुछ उलट बात नहीं करेंगे, दे विल नॉट रिएक्ट टू यूर एनी दिस थिंग। उनका काम कुछ अलग है, उनको काम कुछ अलग करना है। जैसा अनरिमार्केबल जॉब्स के बारे में मैंने आपको बात किया, उसके आगे हम लोग देखेंगे तो अगर यहां पे कोई चोरी हो जाती है तो हमको मालूम है कि ऐसे हॉल में आके ऐसे फंक्शन में आके चोरी करने वाले कौन लोग, वो हमारे पास में रिकॉर्ड होती है, उसके ऊपर हम लोग इन्वेस्टिगेशन करते हैं और उसको पकड़ते हैं। ये जो टेररिस्ट है उनका कोई क्रिमिनल हिस्ट्री नहीं है, कोई पहले केसेस में नहीं है, अगर पकड़े जाते हैं तो बाद में मालूम होता है कि ये 10 केस में इन लोग इन्वॉल्व है, लेकिन ऐसा कोई रिकॉर्ड पे उनका हमारे पास में नहीं है। मोडस ऑपरेंडी उनके हमेशा चेंज होते रहते हैं। जर्मन बेकरी में उन्होंने क्या किया, हैवरसैक में लाके बॉम्ब रखा, जंगली महाराज रोड पे क्या किया उन्होंने, कहां पे बॉम्ब रखा, साइकिल के ऊपर रखा। फरासखाना बॉम्ब ब्लास्ट जो हुआ अभी लास्ट ईयर में, उसमें मोटरसाइकिल के ऊपर वो बॉम्ब ला के रखा उन्होंने, वो मोटरसाइकिल भी किसकी, पुलिस की। सी द गट्स, वो कोर्ट में चला जाता है, पुलिस वाला यूनिफॉर्म में आता है कोर्ट में चला जाता है, कोर्ट में जैसा वो ऊपर सेकंड फ्लोर के ऊपर चला जाता है, उसकी मोटरसाइकिल चोरी करके सातारा से वो मोटरसाइकिल यहां लाई जाती है और उसके ऊपर ब्लास्ट किया जाता है।
अभी ये जो है चार आदमी पांच आदमी छह आदमी किसी को एक दूसरे की पहचान नहीं है पहले. जो हैंडलर है ही इज इन पाकिस्तान. वो आता है वहां से बोलता है बैंगलोर वाले को पुणे चला जा जर्मन बेकरी के नजदीक. वहां से कोई यूपी वाला रहता है उसको बोलता है तू उदगिर जाके वहां से बॉम्ब लेके पुणे पहुंचा दे. कोई और आता है हैदराबाद से आता है वो बोलता है कि यहां पे तुम रहने के अरेंजमेंट करा दो गाड़ी के अरेंजमेंट करा दो. पांचों छह जन जितने भी इन्वॉल्व होते हैं वो एक दूसरे से पहचान नहीं रहते, अलग अलग स्टेट से होते. ये तो वर्ड आपने काफी सुना रहेगा, हॉलीडे इन मूवी में आपने देखा रहेगा. जो ये लोकल वहां पे फैसिलिटीज देता है इंफ्रास्ट्रक्चर देता है दैट इज कॉल्ड एज ए स्लीपर सेल. दोस्तों इनका फाइनेंस वगैरह जो होता है वो अलग अलग माध्यम से फाइनेंस होता है कि एक्सट्रॉशन से लेके फाइनेंस होता है. रॉबरी करते हैं इन लोग. अभी फराजखाना बॉम्ब ब्लास्ट में जो पांच लोग वांटेड थे उसमें से दो हैदराबाद में मारे गए. अभी कर्नाटक में आंध्र प्रदेश में मारे गए जून में. इनकाउंटर किया पुलिस वालों के साथ में, इनकाउंटर हुआ पुलिस वालों के साथ में और सिक्स पुलिस पर्सन डाइड इन देयर अटैक एंड टू टेररिस्ट वेर डाइड. अभी देखो इनका ये जो पांच छह जन थे फराजखाना ब्लास्ट में जो इन्वॉल्व है वांटेड है, उन्होंने सोने की दुकान हो या मणिपुरम गोल्ड का आपने सुना रहेगा वहां से गोल्ड लूटा. करीमनगर में एक बैंक लूटी वहां से 40 लाख रुपीज उन्होंने लूट ली. सी उनके पास में कुछ है ही नहीं, हमारा ही पैसा हमारे ही सब हथियार और उससे ही सब ये बॉम्ब ब्लास्ट किए जाते. ये फाइनेंस है जो आर्म्स जो सप्लाई होता है उनको, जो बॉर्डर हमारी बहुत जैसे मैंने बोला कि इस वेरी एक्सेस इजी एक्सेस है वहां पे. ये मोडस ऑफ टेररिज्म जो है वो अलग अलग फायर आर्म से आपने 26 A1 में देखा है, फायर आर्म AK-47 देखा है आपने, फिर बाद में फराजखाना जर्मन बेकरी में आपने एक्सप्लोजिव देखा है. बायोलॉजिकल अभी तक हमारे पास में आया नहीं लेकिन दैट इज एग्जिस्टेड इन सीरिया नाउ. केमिकल जो है न्यूक्लियर है. न्यूक्लियर आपने सुना रहेगा नागासाकी हिरोशिमा. साइबर अटैक आपने सुना रहेगा, बार बार साइबर अटैक आता है लेकिन इंडिविजुअल अटैक होता है तो दैट इज नॉट अ साइबर अटैक. लेकिन आर्मी की अगर वेबसाइट हैक हो गई या फिर फॉरेन मिनिस्ट्री ऑफ एक्सटर्नल अफेयर्स की अगर हैक हो गई तो दैट इज अ टेररिस्ट अटैक. और मास वेपन ऑफ डिस्ट्रक्शन WMD अभी तक हमारे पास में आए नहीं. ये जो है 13 December आप याद करो, 13 December में पार्लियामेंट पे अटैक हो गया था जब अटल बिहारी वाजपेयी वॉज अ प्राइम मिनिस्टर. ये 13 आंकड़ा कुछ ऐसा उनके लिए लकी रहता है. जैसे हम लोग आपको मीडिया के माध्यम से हमेशा बताते हैं कि टुडे यू शुड बी वेरी आप प्रिकॉशंस लेना है आपको कहां भी जाते हो तो प्लीज वेन एवर दीज अलर्ट्स कम. ये हम लोग ये स्टडी करके निकालते हैं कि इसमें आपको हमको मालूम है 13 तारीख को ऐसी कुछ घटना हो सकती है. ये टेररिस्ट के टाइप जो है वो अलग अलग टाइप्स है जो हम लोग को यहाँ पे ज्यादा ध्यान देने की जरूरत नहीं. उसमें सेपरेटिस है, रिलीजियस है. पैन इस्लामिक इज अ वेरी मच डेंजरस. दिस इज अ पैन इस्लामिक थर्ड थिंग. सी कोई मेंटेलिटी ऐसी की गई है कि पूरा वर्ल्ड जो है उनको इस्लाम बनाना है और वो इस्लाम बनाने लेके जो ब्रेन वॉश किया जाता है बच्चों का वो ब्रेन वॉश करके उनको पैन इस्लाम के लिए और टेररिज्म के लिए तैयार किया जाता है. अभी देखो कि कॉलेज में कोई आता है, हॉस्टल में कोई आता है. जस्ट नाउ आई टोल्ड सर इन दिस ऑफिस कि 2 boys आर मिसिंग फ्रॉम फर्ग्यूसन कॉलेज सिंस लास्ट 2 years. दे केम इन कॉन्टैक्ट विथ सम नक्सलाइट्स. उनको जब भड़काने की कोशिश की जाती है आपका एज ऐसा रहता है कि उसमें आदमी जल्दी भड़क जाता है. तो उसमें पॉवर्टी का कारण दिया जाता है, दो रिलीजियस का कारण दिया जाता है, दूसरा पैसा देने की कोशिश करके उनको टेररिस्ट बनाने की कोशिश की जाती है. विशाल कुमार उपाध्याय, दिस बॉय वॉज फ्रॉम छत्तीसगढ़. एल्डर सिस्टर वॉज डॉक्टर ऑलरेडी. यंगर सिस्टर सी वॉज स्टडिंग मेडिकल इन दिल्ली. दिस बॉय वॉज स्टडिंग इंजीनियरिंग इन अन्ना साहेब मगर कॉलेज इन हड़पसर. ऑन याहू वाइल चैटिंग विथ दिस चैट रूम्स दैट टाइम ही केम इन कॉन्टैक्ट विद वन गर्ल फातिमा. हर नेम वॉज फातिमा. ये फातिमा के चक्कर में आके इसका मंथली बिल जो है वो मंथली बिल 40,000 के आसपास पहुंच गया. जस्ट थिंक. फिर बाद में ये फातिमा ने उसको बोला कि सी इज अ पाकिस्तानी नेशनल. तो उसने बोला कि तू पाकिस्तान आ जा, हम लोग शादी करेंगे. दिस बॉय वेंट टू दिल्ली अलोंग विद द पासपोर्ट.
उसका पासपोर्ट वहां पे देख के उसका पाकिस्तान में कोई है ही नहीं बोल के उसका पहला वीसा रिजेक्ट किया गया. ही केम आउटसाइड फ्रॉम द एम्बेसी, इमीडिएटली कॉल्ड अप पाकिस्तान टू दैट फातिमा, उसको बोला कि माय वीसा इज रिजेक्टेड. सी टोल्ड दैट बॉय विशाल कुमार, आप वहां पे ही खड़े रहो 10 मिनट के अंदर, फिर वापस अंदर चले जाना. Somebody came after within 5 minutes, somebody came from that embassy outside that consulate. He got a VIP treatment. देखो चैट करते करते बहुत सारा दिन चैट करते रहा, फिर प्यार हो गया, फिर वो सब ये हो गया. दो टाइम ऐसा पाकिस्तान में 6 महीने के अंदर चले जाके आ गए. वहां जाके देखा उसने, फिर थर्ड टाइम उसको बुलाया. Then this information came to us. जब वो थर्ड टाइम जाके आया तो उसके बाद में हमने उसको पकड़ा, एयरपोर्ट पे पकड़ा. तो काफ़ी कुछ जो बोलने मैं यहाँ पे बोल नहीं सकता कि वो चीज़ें मिली उसके पास में जो वो दिल्ली हैंडओवर करना चाहता था. वहाँ पे जो थी फातिमा, हमने फोटोग्राफ सब देखे, बहुत ही ब्यूटीफुल गर्ल थी और ये ऐसा इतना कोई हैंडसम नहीं था. बाद में पता चला कि दैट फातिमा वॉज अ ISI एजेंट वर्किंग फॉर ISI इन पाकिस्तान. इसको यूके में एडमिशन दिलवाया गया था. यूके में एडमिशन देके इसको वहां पे पढ़ाने की कोशिश करते करते जो जुलाई वहां पे जुलाई में बॉम्ब ब्लास्ट हो गए थे, 2007 की बात कर रहा हूं मैं, वो बॉम्ब ब्लास्ट इससे करवाने जाने वाले थे. ही गॉट अ 7 years जेल सेंटेंस. तो दिस इज अ हनी ट्रैप. अगर आप भी किसी से चैट करते हैं तो संभाल के चैट करो. दिस इज द डिफरेंसेस बिटवीन. ये आपके लिए जरूरी नहीं कि टेररिज्म क्या होता है, मिलिटेंसी क्या होता है, नक्सलिज्म क्या होता है, इंसर्जेंसी क्या होता है. दिस इज लिटल बिट इन डिटेल है. टेररिस्ट ऑर्गेनाइजेशंस के आपने बार बार नाम पढ़े रहेंगे, तो इसमें से ज़्यादा सबसे ज़्यादा हमारे लिए डेंजर होती है सिमी. उसके बाद में आपने अलकायदा का नाम सुना है, ISIS का नाम सुना है. नाउ दिस ISIS इज अ वेरी डेंजरस थिंग. आप अगर ISIS में देखते हैं, अभी अगर आपने 15 दिन पहले के कभी पेपर पढ़े रहेंगे, तो वन डॉटर ऑफ आर्मी ऑफिसर हु आर स्टडिंग इन ऑस्ट्रेलिया, हिंदू गर्ल, सी केम टू दिल्ली, सी कॉन्टेक्टेड समबडी इन सीरिया एंड सी वॉन्टेड टू ज्वाइन दैट वॉर. सी हिंदू गर्ल फ्रॉम आर्मी फैमिली बैकग्राउंड, दिस वॉज अ हेडलाइन इन इंडियन एक्सप्रेस. तो ये जो है ISIS ने उसको ऐसा, मतलब ISIS का तरीका ऐसा है कि दे आर नॉट कमिंग पर्सनली टू यू. इनका जो है नेटवर्क जो है वो सोशल नेटवर्किंग के माध्यम से या फिर नेट वहां पे जो उनको ब्रेन वॉश किया जाता है वो अलग अलग तरीके से ऑनलाइन किया जाता है. और फिर आप पूना से वहां जाने की जरूरत नहीं, वो बोलते ही पूना में आपको कुछ करना है, अब वेन टाइम विल कम विल टेल. यहां हमने ऐसे 4 बॉयज जो पकड़े थे यहां पे थाना में से पकड़े थे, उसमें से एक वापस आ गया है, 2 वहां पे एक्सपायर हुए और एक वहां पे है. आपने वो भी न्यूज पढ़ी रहेंगी. अभी ट्रेनिंग मॉडल जो रहते हैं कि काफी आर्मी के ऑफिसर्स को मालूम है, यहाँ पे हमारे ट्रेनिंग मॉडल्स रहते हैं, अलग अलग स्टेप्स रहते हैं ट्रेनिंग मॉडल के. जैसे टेररिस्ट के 5 जो है ये ट्रेनिंग में, इनमें 5 दौर ज्यादा दिए जाते हैं. सबसे खतरनाक जो होता है दौरे रिबात, उसमें वो टेररिस्ट की खुद की हालत ऐसी की जाती है कि उसमें उसके पेशेंस चेक किए जाते हैं. वो कहाँ तक बताने की, जैसे हमने कसाब को देखा है, कसाब को भी ये 5 तरीके की ट्रेनिंग नहीं गई थी, उसको सिर्फ 2 तरीके की ट्रेनिंग फर्स्ट 2 टेस्ट से उतने वो ट्रेनिंग दी गई थी. ये लश्कर ए तैयबा का नाम आप बार बार सुनते हो, तो इनके जितने भी टेररिस्ट होते हैं ये 5 दौर उन लोग खत्म करके वो टेररिस्ट बन जाते हैं. अभी दोस्तों आपको सबको पता चल गया कि टेररिस्ट कैसे होते हैं, कैसी उनकी मोडस ऑपरेंडी होती है, तो थोड़ा आप लोग को क्या करना है डे टू डे लाइफ में, हम लोग ये अगेंस्ट टेररिज्म क्या कर सकते हैं. मैं आपको ये नहीं बोलूंगा कि हमको ज्वाइन हो जाओ, ये बॉम्ब ले लो और पाकिस्तान में डाके जाल के डाल, ये AK-47 ले लो यहां पे जाके फायरिंग करो, ऐसा नहीं होगा. आपको थोड़ा आपका माइंडसेट थोड़ा चेंज करना है. जो हम लोग डेली उठते सुबह से निकलते कॉलेज जाते शाम को घर जाते आराम करके टीवी देख के हम लोग स्टडी करके हम लोग नेक्स्ट डे की तैयारी करते, माइंडसेट जल्दी चेंज होता है नहीं होता. एक छोटा बच्चा रहता है, शायद आपने सुना रहेगा, बहुत गाली देने की बहुत आदत रहती है उसको, और गाली भी एकदम क्या बोलते हैं उसको, मराठी में खानदानी बोलते हैं.
माँ बाप परेशान हो जाते हैं, कोई उनको सलाह देता है कि इसको कोई खिलौना ला के दे दो और खिलौने में ये बिजी हो जाएगा, तो ये खिलौने में बिजी होने के बाद में गाली देना बंद हो जाएगा। तो पिताजी एक आपने शायद वो ट्रेन सुनी रहेगी, आप अभी आजकल मोबाइल पे सब गेम खेलते हो, लेकिन हमारे टाइम में सर ट्रेन आती थी बढ़िया ऐसी, जो बड़ा बॉक्स होता था उसका ट्रैक लगाने का उसका राउंड में, और उसके ऊपर ट्रेन रख के स्टेशन के नाम दिए जाते थे, बैटरी डाल के हर एक स्टेशन के ऊपर वो ट्रेन रुकती रुकती जाती थी। पिताजी ऐसे बैठते चेयर के ऊपर, वो बॉक्स खोलता है, ट्रैक लगाता है, स्टेशन लगाता है, बैटरी डालता है, 15 मिनट चले जाते हैं उसमें, एक भी गाली नहीं है मुंह में से। पिताजी खुश हो जाते हैं। जैसे पहले स्टेशन पे गाड़ी रुकती है, जो नालायक को उतरना है उतरो, जो मूर्ख को बैठना है बैठो, गाड़ी लेट हो जाए। सेकंड स्टेशन पे ऐसा ही होता है, थर्ड स्टेशन पे ऐसा होने के बाद में पिताजी को गुस्सा आता, पिताजी एक लापा लगा देते उसको। क्या करेगा फिर लापा लगाने के बाद? गाली नहीं देता, रोता है 10 मिनट के लिए, रोता है। कितने मिनट के लिए? 10 मिनट के बाद में अपने आप वो तैयार हो जाता है, गाड़ी जैसे अगले स्टेशन पे रुकती है, जो स्टूपिड को उतरना है उतरो, जो नालायक को बैठना है बैठो, ये मूर्ख के वजह से गाड़ी 10 मिनट लेट हो गई। पिताजी ने मारा, 10 मिनट रोया, इसलिए उसकी गाड़ी लेट हो गई। दोस्तों आज से हमको वो बच्चा नहीं बनना है, आज से हमको डिसाइड करना है कि आई एम एंटी टेररिस्ट। हम लोग कुछ फॉर्म्स देते हैं, उसमें सिर्फ 5-6 कॉलम्स है, आपको सिर्फ हमारे साथ में अटैच करके लेते हैं, आपको कुछ करना नहीं है, आपको कोई भी कोर्ट में नहीं बुलाया जाएगा, आपको कहां पे भी हम लोग विटनेस बोल के नहीं बुलाएंगे, सिर्फ अगर ये प्रिमाइसेस में कुछ होता है तो हमारे पास में आपको आपका हम लोग कंप्यूटर पे चेक करेंगे कि बालाजी इंस्टीट्यूट से हमारे पास में कौन है, हम लोग तुरंत उसको फोन लगा के पूछेंगे कि एक्चुअल क्या हुआ है वहां पर, या फिर आपको ऐसा कुछ यहां पर सस्पिशियस लगता है, वो झगड़े के वजह से सस्पिशियस नहीं ना, जो रियल सस्पिशियस ऐसा कुछ लगा नहीं। बहुत सारे कॉल आते हैं ऐसे कि ये ऐसे है, वो ऐसे है, ऐसा करके कॉल आके वो टेररिस्ट से ताल्लुक आता है, बहुत सारे कॉल आते हैं। ऐसे कॉल छोड़ के आपको कुछ सस्पिशियस लगता है हमारे तक इन्फॉर्म करना है, और जिसको विलिंग है उनको हम लोग वो फॉर्म देते हैं और फॉर्म भर के हमको हमारे साथ में अटैच कर लेते हैं। आपको सुनना है, आपको बनना है। कुछ टाइम हो गया क्या? हाउ मेनी पीपल आर बोर्ड ओवर हियर? नोबडी, थैंक यू। नहीं, यहाँ पे कुछ गड़बड़ दिखी, मुझे लगा कि मुझे खत्म करना है कैसे, और खत्म हो जाएगा अभी, हमारा थोड़ा बचा है। अरे मेरी भी सोचो। तो आज से हमको सोचना है कि मी एंटी टेररिस्ट है, उसके बाद में आपको क्या करना है। जो हमने बोला कि अगर आप हमारे से अटैच हो जाते तो अटैच हो जाओ, एक अलग एक्सपीरियंस मिल जाता है। सर वी स्टार्टेड वन दिस थिंग 15 डेज प्रोग्राम फॉर दिस मास्टर स्टूडेंट्स, कि आपको प्रैक्टिकली पुलिस स्टेशन में वो मीरा बोरकर सी वॉज द सीपी ओवर देयर इन पुणे, उन्होंने वो चालू किया था, आपको क्या इंटर्नशिप किया जाता था वहाँ पे 15 दिन के लिए, जो पुलिस स्टेशन में दिन में काम कैसा चलता है, नाइट राउंड आप करते रहे, हम लोग नाइट में कैसा काम करते हैं, फिर वो हस्बैंड वाइफ से लेके झगड़ा जो आता है पुलिस स्टेशन में वो लेके मर्डर तक कैसे हम लोग क्या क्या उसमें फर्स्ट प्राइमरी क्या करते हैं, वो आप लोग वहाँ पे प्रैक्टिकली इन्वॉल्व होके देख सकते थे। ऐसे कुछ प्रोग्राम्स हैं उसमें आप लोग इन्वॉल्व हो सकते हो। अगर इसमें कुछ इन्वॉल्व नहीं होना आपको, तो आपको थोड़ी प्रिकॉशन सिर्फ आपकी प्रीमाइसिस के लिए, अगर आप लोग यहाँ पे रेंटल रहते हो तो वो रेंटल का जो ओनर है उसकी कंपल्सरी, दैट इज अ कंपल्शन फॉर हिम, कि उसने पुलिस स्टेशन को रिपोर्ट लिखवानी। आपने भी वो फॉर्म देखे हैं, ऑनलाइन वो फॉर्म आपको सबमिट करना होता है, ऑनलाइन सबमिट कर सकते हैं, किधर जाने की भी जरूरत नहीं। दूसरी चीज है, आपके बिल्डिंग में कितने लोग रहते हैं, अगर वहां पे आप यहाँ पे रेसिडेंशियल है या 4 साल 5 साल रहने वाले, तो एटलीस्ट आपके पास में वो इन्फॉर्मेशन होनी चाहिए, या फिर आपका कोई दोस्त है, ऑल ऑफ सडन उसमें कुछ अलग से बिहेवियर आपको नजर आते हैं, जो कभी मस्ती मजाक करता था वो ऑल ऑफ सडन साइलेंस हो गया, वो अलग होता है साइलेंस, जब कभी कभी होता है लव ब्रेक बोलते हैं उसमें वो अलग है, वो साइलेंस नहीं। अगर सही में कोई ऐसा कुछ अलग से आपको मिसबिहेवियर दिखता है उसका, हर एक दूसरे को बोलने लगे तू है बोल के ऐसा। लेकिन दोस्तों
ये जो चीज हमने बताई यहाँ पे आपके प्रीमाइसेस में कितने लोग रहते हैं वहां पे आपके पास में इंफॉर्मेशन हो, आप लोग निकलते हैं घर से बाहर, देखो इसराइल में, इसराइल का मैप आपने देखा है, बहुत इतनी सी छोटी कंट्री थी वो पहले, अभी बहुत सारी बढ़ गई, जो सराउंडिंग उनका है दैट इज मोर डेंजरस देन अस, वहां पे आर्मी एजुकेशन इज अ कंपल्सरी, वहां पे बच्चा जब घर से बाहर निकलता है तो ऑटोमेटिकली उसको सिखाया जाता है कि किसी ने कुछ रखा तो नहीं बाहर, अगर कभी टाइम मिला तो मुसाद नाम का एक ये है, बुक है, यम उनकी सीक्रेट ऑर्गेनाइजेशन एजेंसी हो मुसाद नाम से, पढ़ो, इट्स अ वेरी वेरी नाइस नॉवेल। उसके बाद में अगर आपको पढ़ने का ज्यादा शौक है तो मैसेकार इन म्यूनिच, म्यूनिच में ओलंपिक के टाइम में वहां पे उनके प्लेयर्स को मारा गया, एक एक उनका ऑपरेशन आप देखोगे तो आपको मैं बोलता हूं 99% आप सोचोगे कि यू वांटेड टू ज्वाइन अस, हम आरएडब्ल्यू और आईबी और सीबीआई, ऐसे सब उसमें एक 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 अलग अलग स्टोरीज है। तो ये जो है आपको घर से बाहर निकलते टाइम कुछ ऐसा सस्पिशियस लगता है तो इमीडिएटली इन्फॉर्म करना है। अभी हमने एक नई सिस्टम चालू की है सर, यहां पे अगर 100 नंबर पे आप कॉल करते हो, अगर आपको नाम नहीं बताना आपका, तो आप स्ट्रेट बोल सकते हैं उनको कि मुझे मेरा नाम नहीं बताना है, मुझे ऐसा यहां पे कुछ सस्पिशियस थिंग लग रही है या सस्पिशियस आदमी लग रहा है, आपको कोई वापस परेशान नहीं करेगा, हम लोग हमारा काम करेंगे, सही में वहां पे कुछ है तो हम लोग वहां पे जाके देख सकते हैं उसमें। तो अगर 100 नंबर पे ऐसा आपको कॉल करना है, ऑल ऑफ सडन देखो जंगली महाराज रोड पे बाइसिकल, नई बाइसिकल, 5 बाइसिकल आ गई हमारे कंपाउंड में, या कर्नाटक रजिस्ट्रेशन का नंबर का वहां पे मोटरसाइकिल आया, हम लोग देख रहे, जो रोज 5 मोटरसाइकिल रहती है ऑल ऑफ सडन वहां पे 8 मोटरसाइकिल दिखने लगी, कोई गाड़ी का नंबर है वो दिखने में नहीं आ रहा है, ठीक से नहीं आ रहा है, ऐसी कोई भी सस्पिशियस एक्टिविटीज या थिंग्स या व्हीकल आपको दिखती है तो प्लीज हमको इन्फॉर्म करना है आपको, फॉलो द लॉ। कानून जो बनता है वो आपके लिए है, हमारे लिए है, सिर्फ वो पुलिस के लिए है, इम्प्लीमेंटेशन के लिए है, वो बात नहीं है। जो अगर आप लोग लाइक इन फॉरेन कंट्रीज, वेस्टर्न कंट्रीज हम लोग देखते हैं तो वो कंपलसरी, वो जो लॉ है रात में 2 बजे भी, हम लोग ही खुद बोलते हैं सिग्नल पे कोई ट्रैफिक नहीं लेकिन रात में 2 बजे भी वो रुकते हैं, प्राउडली हम लोग बोलते हैं, लेकिन हम लोग यहाँ पे दिन में 12 बजे चले जाते हैं। जो है अवॉइड रूमर्स, उसमें सेकंड पॉइंट है कि जंगली महाराज पे ब्लास्ट हो गया, जर्मन बेकरी पे ब्लास्ट हो गया, तो हम लोग इमीडिएटली बोलते हैं अगर अरे वाकड़ में भी ब्लास्ट हो गया, तो प्लीज अवॉइड रूमर्स, ऑब्जर्वेशन थोड़ी अच्छी रखो, अगर ये ऑब्जर्वेशन में आपको समझ में आता है कि थोड़ा आदमी कोई गड़बड़ करने वाला आदमी दिखता है आपको तो आपको समझ में आता है, कोई भी ठीक से देखेगा तो ये थोड़ा कोई गड़बड़ वाला आदमी दिखता है, इसका ऑब्जर्वेशन आप करोगे तो हमको थोड़ा आपसे जो है हेल्प मिल सकती है, हमारे तक इंफॉर्मेशन आ सकती है, इसलिए लास्ट पॉइंट लिखा है हमने हेल्प पुलिस। अभी ये इंस्टीट्यूट के लिए है, अगर कोऑपरेशन इंस्टीट्यूट का हमारा अच्छा रहेगा या सीसीटीवी फैसिलिटीज आपकी अच्छी रहेगी, ये सीसीटीवी से इतना फायदा होता है कि फरासखाना ब्लास्ट का जो मेन एक्यूज थे उनको हमने आइडेंटिफाई किया है विद इन हाफ एन आवर, जो प्राइमरी हमको जो इन्वेस्टिगेशन करनी होती है उसको हमको ये सीसीटीवी का बहुत बड़ा फायदा होता है। ये जो है इसकी सर हमने एक छोटी सी पैम्पलेट बनाई हुई है, मैं आपको ये पैम्पलेट दे दूंगा जिसमें डे टू डे लाइफ में आप लोग ये क्या कर सकते हो। अभी सबसे मेन जो है आज का टॉपिक अगर हॉट जो हम लोग सोचते हैं तो दिस इज अ सोशल मीडिया, कहां पे किसी ने कुछ कुरान की बदनामी की अमेरिका में या कोई साउथ अफ्रीकन कंट्री, किसी ने शिवाजी महाराज का स्टैचू का कुछ पोस्टर वहां पे ऐसा डाल दिया तो दंगल कहां पे होती है, हमारे पूना में हो जाती है, हमारे वाकड़ में हो जाती है, हमारे घर के बाजू बाजू में हो जाती है। अगर कुछ ऐसा आपको आता है तो प्लीज डोंट फॉरवर्ड इट, फॉरवर्ड करने से अभी न्यू एक्ट के तहत यू आर आल्सो वन ऑफ द एक्यूज, इसको अगर ज्यादा ही आपको कुछ लगता है तो एक तो डिलीट कर दो नहीं तो पुलिस तक आप ये नियरेस्ट पुलिस स्टेशन को आप इंफॉर्मेशन दे दो, लेकिन ये फॉरवर्ड करने अगर यहां पे बैठे हुए इतने अगर स्टूडेंट सोचेंगे कि मैं फॉरवर्ड नहीं करूंगा तो सोचो कितने हम लोग मिलियंस में उसको स्टॉप कर सकते, ऐसी कोई भी गलत आ जाती है हमारे पास में तो उसको हमको स्टॉप करना है। ये जो अभी फरासखाना के जो है वांटेड जो टेररिस्ट है, जो ये फोटो कभी आप देखते हैं पेपर्स में देखते हैं या कोई पोस्टर में देखते हैं तो एक अपना मोबाइल निकालिए, एक मौका मोबाइल में आप उसका फोटो स्टोर कर लीजिए, जो फोटो हम लोग पब्लिश करते हैं उसका
कभी आपको कहां पे ऐसा सस्पिशियस आदमी दिखता है, फोटो में जैसा दिखता है वैसा आदमी दिख रहा है आपको कहां पे, पकड़ो मत उसको, हमको कॉल करो। जैसा मैंने बोला, आंध्र में जो दो टेररिस्ट मारे गए, बस में से उनको उतारा जा रहा था, जब वो होमगार्ड का आदमी उसको उतार रहा था नीचे, तो जैसे उनको डाउट आया कि अभी हम लोग उतरने के बाद में पक्का अरेस्ट हो जाएंगे, हमको मारा दिया जाएगा, वैसे उन्होंने पहला होमगार्ड को मारा नीचे उतरते उतरते। पुलिस को कुछ समझ आने के पहले ही नीचे जो पुलिस वाले थे उनको इमीडिएटली उन्होंने फायरिंग करके मार दिया, और पुलिस की ही कार्बाइन लेके, जो AK-47 की जैसी छोटी गन रहती है, वो पुलिस की गन लेके उन लोग वहां से भाग गए। फिर दूसरे दिन वापिस इनकाउंटर हुआ, उसमें वापिस 3 पुलिस वाले मारे गए, और फिर बाद में ये 2 टेररिस्ट जो थे मारे गए। अगर आप ऐसे मोबाइल में आपके स्टोर करोगे, बहुत सारा स्टोर रहता है हमारे मोबाइल में, क्या रहता है मैं नहीं बोलूंगा, एक ये भी फोटो आप वहां पे उसके साथ में स्टोर कर लो, कभी कुछ दिखता है ऐसा तो बता दीजिए हमको, इन्फॉर्मेशन जो है 100 नंबर पे दीजिए। सर ये मेरी लास्ट विश है, अभी 5 साल सर्विस में बाकी है, कभी कुछ मौका मिले तो मैं चाहता हूँ ऐसी मौत आ जाए और सब वहां पे आप मेरे वो फ्यूनरल के लिए आ सकते हैं। इसको आपने एक क्लिप को देखा रहेगा, देखो जब ये पैदा हुआ या ऐसा पैदा हुआ था, हर एक को आपको, आप स्टूडेंट्स मास्टर्स के स्टूडेंट्स है, आपको ये क्लिप मालूम होनी ही चाहिए, नहीं है तो आप मालूम करके ले लो। नाउ ही इज रनिंग वन ऑर्गेनाइजेशन, लिम्स विदाउट लाइफ विदाउट लिम्स, और खुद के ही इज अ सो रिच नाउ, लेटेस्ट उसका पढ़ोगे तो ये उन्होंने खुद का फ्लाइट एक खरीद किया है, चार्टर फ्लाइट है उनके पास। माँ उसकी नर्स थी, पिताजी ने जैसा ही पैदा हुआ माँ को छोड़ दिया था, माँ को डिवोर्स लिया था। दोस्तों एक मराठी में महीनाबाई बोल के एक बहुत अच्छी कवित्री हो गई है, जो पोएट्री बहुत अच्छा करती, लैंग्वेज में पोएट्री करती थी, उनका मराठी में ऐसा है कि तिची उलूचीची चोच तेच दात तेच ओट, तुला दिले रे देवाने दोन हाथ 10 बोट। दोस्तों उनका कहने का मतलब है कि हमको 10 एक बर्ड रहता है, वो घर उसका नेस्ट जो रहता है वो बहुत अच्छी तरह से दांत में या अपने मुंह में काड़ी काड़ी जमा करके, वो छोटी छोटी एक तार जमा करके वो घर बनाती है। भगवान ने हमको इतना सारा सब कुछ दिया है, आप ATS के साथ में ज्वाइन हो जाओ, हमारे देश के लिए आपको कुछ करना है ऐसा आज से सोचो। अगर किसी को कोई, बहुत सारे जो मैंने सर को भी बताया कि बहुत सारे ऐसे क्वेश्चंस आते हैं स्टूडेंट के पास से, या बहुत सारे ऐसे सजेशंस आते हैं जिससे हम लोग पुलिस अपने काम में कुछ इम्प्रूवमेंट कर सके। आप लोग बहुत टेक्नोलॉजी बहुत आपके हमारे से बहुत सारे बहुत आप ज़्यादा जानते हो, अगर कोई ऐसे सुझाव है तो आप मेरे को फ़ोन के ऊपर बता सकते हो या मेल के ऊपर बता सकते हो। सिर्फ ये नंबर मेरे को कॉल ट्रैफिक वाले ने पकड़ा, इसलिए कभी मत करो। सर इट्स अ वेरी ग्रेट अपॉर्चुनिटी टू इंटरेक्ट विथ यू पीपल ओवर हियर, थैंक्स एवरीबडी, जय हिंद जय महाराष्ट्र।